तुम उन शूटर्स के साथ मिले हुए हो ना? स्नेक, टेन। तू अंदर है क्या? चलो, मरना है तो गाड़ी में बैठकर मर। सॉरी, उस दिन मैंने तुम्हें मारने की कोशिश की। सॉरी, मैंने तुम्हें मारने की कोशिश की। मैं क्या कर रही हूँ? मैं बहुत बुरी हूँ। मैं अपने होश खो रही हूँ। उसने मेरी रक्षा की। ये ये सब मेरी गलती है। मैं तो बस मैं ये नहीं कर सकती। ये नौकरी मुझे पागल कर रही है। जब मैं हिमेनो से मिलूंगी तो उससे कहूंगी कि मैं नौकरी छोड़ रही हूँ।